The recent pager and walkie-talkie attack in Lebanon is a new threat for everyone. हम सबको पता है इस अटैक के पीछे इजराइल है, लेकिन इजराइल पे कोई सवाल नहीं उठेंगे। सवाल उठेंगे ताइवान और जापान जैसी कंट्रीज पे जिनकी कंपनीज ने पेजर और वॉकी-टॉकी बनाए हैं। दिस इज नोन एज सप्लाई चेन अटैक। जब एक कंट्री किसी प्रोडक्ट के सप्लाई चेन के बीच में उस प्रोडक्ट में छेड़खानी करके उसमें कुछ एक्सप्लोसिव या सर्विलेंस आइटम इम्प्लांट कर दे। सिमिलर चीज 1970s में सोवियत यूनियन ने अमेरिका के साथ भी की थी, जब सोवियत यूनियन ने अमेरिका के 16 टाइपराइटर में बग फिट किया और 8 साल तक अमेरिका को इसकी भनक भी नहीं लगी। नाउ द बिगर पिक्चर इज इंडिया, चाइना और हांगकांग पे लगभग 50% इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए डिपेंडेंट है। एंड इफ यू टॉक अबाउट सर्विलेंस एंड डेटा, दिस इज डेंजरसली अ न्यू थ्रेट।